सर वॉल्यूम कमिले कि जो वॉल्यूम आउ सरफेस एरिया रो जो रेशियोटा नथला बैक्टीरिया रो सेट आउ थटी कहबे ଦେଖେ ଭଲ୍ୟୁମ୍ ଆଉ ସର୍ଫେସରେ ଆମର ହ୍ୟୁମାନ୍ ଇଣ୍ଟେଷ୍ଟାଇନ୍ ଭିତରେ ଦେଖିଛୁ, ଇଣ୍ଟେଷ୍ଟାଇନ୍ରେ ଯେଉଁ ଫିଙ୍ଗର୍ ଲାଇକ୍ ଷ୍ଟ୍ରକ୍ଚର୍ ଅଛି ସେଇଟା କ'ଣ ପାଇଁ ଅଛି ସେଇଟା? କାରଣ ଯେତେ ମ୍ୟାକ୍ସିମମ୍, ହଁ ଯେତେ ମ୍ୟାକ୍ସିମମ୍ ଆଉ ମ୍ୟାକ୍ସିମମ୍ ପ୍ଲେସ୍ରେ ମାନେ ସେ ଯେଉଁ ଆମର ଫୁଡ଼୍ଟା ଯେଉଁଟା ଯାଉଛି ସେଇଟା ଯେତେ ମ୍ୟାକ୍ସିମମ୍ ସ୍ପେସ୍ରେ ମାନେ ସ୍କିନ୍ରେ ଲାଗିବ ସେଇଟା ସେତେ ଆବଜର୍ବ ହେବ, ରାଇଟ୍? ସେଥିପାଇଁ ମ୍ୟାକ୍ସିମମ୍ ଆଜର୍ପସନ୍ ପାଇଁ ସବୁବେଳେ ଭଲ୍ୟୁମ୍ ଆଉ ସ୍ପେସ୍ ଏରିଆ ଅଧିକା ଥାଏ। ତ ମାଇଟୋକଣ୍ଡ୍ରିଆ ପଚାରିଲୁ ନା ପ୍ରୋକାରିଓଟ୍ ପଚାରିଲୁ? ପ୍ରୋକାରିଓଟ୍ସରେ ଆଚ୍ଛା, ପ୍ରୋକାରିଓଟ୍ରେ ବ୍ୟାକ୍ଟେରିଆ, ଏସ୍ପେସିଆଲି ବ୍ୟାକ୍ଟେରିଆରେ। ଠିକ୍ ଅଛି, ଆଜି କ'ଣ ଏତିକି ପିଲାରେ ଆଉ ପିଲା ନାହାନ୍ତି? 7 ଜଣ ମାତ୍ର। ସାର୍ ଶିବାନୀଙ୍କୁ କ'ଣ କାମ ଅଛି ବୋଲି ପଳେଇଲା ସାର୍ କରିଦିଅ ଆଚ୍ଛା ହଉ। ପ୍ରୋକାରିଓଟ୍ର ସିଚୁଏସନ୍ ହେଉଛି ଏଇଆ ଯେ ଆଉ ଆକ୍ଚୁଆଲି ପ୍ରୋକାରିଓଟ୍ରେ ଦେଖେ, ପ୍ରୋକାରିଓଟ୍ ହେଉଛି ଛୋଟ, ରାଇଟ୍? କ'ଣ ପାଇଁ ଛୋଟ ହେଇଛି? ସର୍ଫେସ୍ ଏରିଆ କମ୍, ମାନେ ଯେତେ କମ୍ ସର୍ଫେସ୍ ଏରିଆ ରହିବ ପ୍ରୋକାରିଓଟ୍ର ସେ ସେତେ ମାନେ ସେତେ ଏରିଆକୁ ଏକ୍ସପୋଜର୍ ହେବନି। ଯଦି ଏକ୍ସପୋଜର୍ ଅଧିକା ଏରିଆକୁ ହେଲା ତାହେଲେ ଅଧିକା ଯେମିତିକି ନ୍ୟୁଟ୍ରିଏଣ୍ଟସ୍, ଠିକ୍ ଅଛି, ଅଧିକା ସର୍ଫେସ୍ ଏରିଆ ହେଲେ ଅଧିକା ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ କ୍ରିଏଟ୍ ହେବ। ଦେନ୍ ଅଧିକା ସର୍ଫେସ୍ ଏରିଆ ହେଲେ ତାକୁ କଣ୍ଟ୍ରୋଲ୍ କରିବା ପାଇଁ, ଯଦି ଗୋଟେ ବଡ଼ କଣ୍ଟ୍ରି ଅଛି ତାକୁ କଣ୍ଟ୍ରୋଲ୍ କରିବା ପାଇଁ ସେତେ ବଡ଼ ଆର୍ମି ଦରକାର, ଠିକ୍ ଅଛି, ତା'ର ହେଡ଼୍ ବି ସେତେ ପାୱାରଫୁଲ୍ ହେଇଥିବା ଦରକାର। ଯଦି ବଡ଼ କଣ୍ଟ୍ରି ଅଛି ତା'ର ଯଦି ହେଡ଼୍ ଯଦି ପାୱାରଫୁଲ୍ ନାହାନ୍ତି, ମାନେ ପ୍ରୋକାରିଓଟ୍ ବହୁତ ବଡ଼ ୟୁକାରିଓଟ୍ ସେଲ୍ ଭଳିଆ ହେଇଥାନ୍ତା, ଠିକ୍ ଅଛି, ୟୁକାରିଓଟ୍ ସେଲ୍ ଭଳିଆ ଯଦି ହେଇଥାନ୍ତା ତାହେଲେ ସେଠି କ'ଣ ବହୁତ ବଡ଼ ୟୁନିଟ୍, ବଡ଼ ୟୁନିଟ୍ କି ମ୍ୟାନେଜ୍ କରିବା ପାଇଁ ବି ପ୍ରୋକାରିଓଟ୍କୁ କଷ୍ଟ କରିବା ପାଇଁ ପଡ଼ିଥାନ୍ତା। ଆଉ ତା'ର ଯେଉଁ ଜିନ୍ ଅଛି ସେ ଜିନ୍ରେ ଏତେ କୋଡିଂ ସିକ୍ୱେନ୍ସ ନାହିଁ ଯେ ସେ ଏତେ ବଡ଼ ସର୍ଫେସ୍ ଏରିଆକୁ କଣ୍ଟ୍ରୋଲ୍ କରିପାରିବ, ଠିକ୍ ଅଛି। କିନ୍ତୁ ଯେଉଁ ଜିନ୍ ଅଛି ସେଇଟା ଲିମିଟେଡ୍ ଏରିଆ ଭିତରେ, ତା'ର ଅର୍ଗାନେଲ୍ ନାହାନ୍ତି ସବୁ ଜାଗା ଗୋଟେ ଜାଗାରେ, ଡିଏନ୍ଏ ଫିଏନ୍ଏ ସବୁ ଗୋଟେ ଜାଗାରେ। ତ ସେମାନେ ଟୁ ବି ପ୍ରିସାଇଜ୍ ସେମାନେ ବହୁତ ପର୍ଟିକୁଲାର ହେବା ଦରକାର। ମାନେ ଦେଖ, ତୋ ପାଖରେ ଯେତେବେଳେ ଟଙ୍କା ନାହିଁ, ତୁ ଯେତେବେଳେ ଖର୍ଚ୍ଚ କରିବା ପାଇଁ ଯାଉ, ତୋ ପାଖରେ ଯଦି ଟଙ୍କା ନଥିବ ତାହେଲେ ତୋର ଯେଉଁ ଜିନିଷଟା ଦରକାର ସେ ଜିନିଷଟା କିଣୁ, ରାଇଟ୍? ତୁ କେବେ ବି ଚାହିଁବୁନି ଟଙ୍କାଟା ୱେଷ୍ଟ କରିବା ପାଇଁ କି। ତ ସେଇଟା ହେଉଛି ପ୍ରୋକାରିଓଟ୍ ପାଖର କଥା। ମାନେ ପ୍ରୋକାରିଓଟ୍ ଅଲୱେଜ୍ ଟ୍ରାଏ କରେ ଯେ କେମିତି ସର୍ଫେସ୍ ଏରିଆକୁ କମ୍ କରିବ। ସର୍ଫେସ୍ ଏରିଆକୁ କମ୍ କଲେ ଡିଫ୍ୟୁଜନ୍ କମ୍ ହେବ, ଫୁଡ଼୍ ମ୍ୟାଟେରିଆଲ୍ କମ୍ ଆସିବ। ତ ସେଇ ସବୁ ଜିନିଷଟା, ସେଇଟା ହେଉଛି ସର୍ଫେସ୍ ଏରିଆ। ଯେତେ ସର୍ଫେସ୍ ଏରିଆ କମ୍ ହେବ ପ୍ରୋକାରିଓଟ୍ ନିଜକୁ ସେତେ ଅଧିକା ମ୍ୟାନେଜ୍ କରିପାରିବ, ବୁଝିପାରିଲୁ ତ? ତା'ର ତ ସାଇଜ୍ ଛୋଟ ଅଛି ନା ହଁ, ସାଇଜ୍ ଛୋଟ ମାନେ ସେ ପଚାରିଲା ଯେ ସାଇଜ୍ର ରେସିଓ ସୁଜି ପଚାରିଲୁ କ'ଣ କି କ୵୍ଚିନ୍? ସେଇଟାଇ ମାନେ ସାଇଜ୍ ଛୋଟ ଥିଲେ ସର୍ଫେସ୍ ଏରିଆ ଆଉ ଭଲ୍ୟୁମ୍ଟା ବଢ଼ିଯାଏ ବ୍ୟାକ୍ଟେରିଆ କେସ୍ରେ ମାନେ ପ୍ରୋକାରିଓଟ୍ର ଏମିତି ନା ସାଇଜ୍ ଛୋଟ ହେଲେ ଭଲ୍ୟୁମ୍ କେମିତି ବଢ଼ିବ? ସେଇଟା ସବୁ ବୁକ୍ରେ ଦେଇଛି ବୁଝୁନି ସେଇ ଜିନିଷ ଲାଇନ୍ଟା ନାଇଁ ଭଲ୍ୟୁମ୍ଟା ହଁ ଭଲ୍ୟୁମ୍ ଆଉ ସର୍ଫେସ୍ ଏରିଆଟା କମ୍ ଥିଲେ ତାର ରେସିଓଟା ଅଧିକା ହେଉଛି ସର୍ଫେସ୍ ଏରିଆର ଭଲ୍ୟୁମ୍ର ରେସିଓଟା ସର୍ଫେସ୍ ଏରିଆ ଭଲ୍ୟୁମ୍ର ରେସିଓ ଅଧିକା ହେଉଛି। କିନ୍ତୁ ମୁଁ ମୁଁ ତୋତେ କମ୍ପେୟାର କରିକି କହୁଛି ଯେ କ'ଣ ପାଇଁ ପ୍ରୋକାରିଓଟ୍ର ମାନେ ପ୍ରୋକାରିଓଟ୍ର ସେଲ୍ ସାଇଜ୍ ଛୋଟ। ମାନେ ଯୋଉ କହିଲେ ଡିଫ୍ୟୁଜନ୍ କଥା ଅଳ୍ପ ନବ ଆଉ ଯେମିତି ଅଳ୍ପ ଜିନିଷରେ ସେ ସାରିବାକୁ ଚେଷ୍ଟା କରିବ ସେଇଟା କାରଣ ହଁ, ସେଇଟା ହିଁ କାରଣ ନା। ମାନେ ଦେଖେ, ତୁ ଯେତେ ଅଧିକା ମେଟାବୋଲାଇଟ୍ ନିଜ ବଡି ଭିତରକୁ ନେବୁ ତତେ ଷ୍ଟୋର୍ କରିବା ପାଇଁ ଅର୍ଗାନ୍ ଦରକାର ହେବ। ମାନେ ଷ୍ଟୋର୍ କରିବା ପାଇଁ ଭେସିକିଲ୍ ଦରକାର ହେବ, ଷ୍ଟୋର୍ କରିବା ପାଇଁ ଯେଉଁ ଭେସିକିଲ୍ ଦରକାର ହେବ ତାକୁ ସିଗ୍ନାଲିଂ ପାଇଁ ତୋ ପାଖରେ ଜିନ୍ ଦରକାର ହେବ, ତାକୁ ମେଡିଏଟ୍ କରିବା ପାଇଁ ତୋ ପାଖରେ ପ୍ରୋଟିନ୍ ଦରକାର ହେବ। ଦେଖେ, ତୁ ଯେତେବେଳେ ଘରକୁ ଗୋଟେ ଗୋଟେ ଛୋଟ କୁକୁରଟେ ବି ଆଣୁ ତାହେଲେ ତାକୁ ମ୍ୟାନେଜ୍ କରିବା ପାଇଁ ସେ ଗୋଟେ ଲୋକର ମାନେ ସହିତ ସମାନ, ରାଇଟ୍? ସେମିତିଆ ଜିନିଷ ଏଠି ବି ହେଉଛି। ମାନେ ପ୍ରୋଟିନ୍ କେବଳ ବଡି ଭିତରକୁ ଆସୁଛି ସେଇଟା ନୁହେଁ, ପ୍ରୋଟିନ୍ ମାନେ ଯେଉଁ ମ୍ୟାଟେରିଆଲଟା ପ୍ରୋକାରିଓଟ୍ ଭିତରକୁ ଆସିବ ତାକୁ ତା'ର ସିଗ୍ନାଲିଂ ପାଇଁ ମଲିକୁଲ ଦରକାର ହେବ, ତା'ର ପ୍ରୋଟିନ୍ ସର୍ଟିଂ ପାଇଁ ମଲିକୁଲ ଦରକାର ହେବ, ସେ କେମିତି ଟ୍ରାନ୍ସପୋର୍ଟ ହେବ ତା ପାଇଁ ମଲିକୁଲ ଦରକାର ହେବ। ତ ସବୁ ଜିନିଷକୁ ତୁ ଯଦି କମ୍ପେୟାର କରିବୁ ସେମାନେ ଚାହାନ୍ତି କେତେ ପ୍ରିସାଇସଲି ହେଇପାରିବ, ତାଙ୍କ ପାଖରେ ସେତେ ଅର୍ଗାନେଲ୍ ବି ନାହିଁ, ତାଙ୍କ ପାଖରେ ମାଇଟୋକଣ୍ଡ୍ରିଆ ଭଳିଆ ଏଟିପି ଷ୍ଟୋର୍ କରିବା ପାଇଁ କିଛି ସିଷ୍ଟମ୍ ବି ନାହିଁ, ଠିକ୍ ଅଛି। ତ ସେମାନେ ଟ୍ରାଏ କରନ୍ତି କେତେ ମିନିମମ୍ ଏନର୍ଜି
କମ୍ ମାନେ କେତେ ମିନିମମ୍ ଏନର୍ଜି ଖର୍ଚ୍ଚ କରି ସେମାନେ କେତେ ଭଲସେ ଗ୍ରୋ କରିପାରିବେ। ସେଥିପାଇଁ ତ ତାଙ୍କର ଯେଉଁ ରିପ୍ରଡକ୍ସନ୍ ବହୁତ ଆଡ଼ଭାନ୍ସ, ମାନେ ଯେଉଁ ସ୍ପୋରୁଲେସନ୍ ହେରିକା ସେମାନେ ବହୁତ ଆଡ଼ଭାନ୍ସ, ମାନେ ସେଇଟା ବହୁତ ଦିନ ରହିବ, କିନ୍ତୁ ହ୍ୟୁମାନ୍ ସେତେ ଆଡ଼ଭାନ୍ସ ନୁହଁ ନା, ବୁଝିପାରୁଛୁ ତ? ହଁ ସେଥିପାଇଁ ଠିକ୍ ଅଛି। ତ ଆଜି ଆମେ ପଢ଼ିବା ବ୍ୟାକ୍ଟେରିଆଲ ସେଲୁଆଲ, ଆଉ କେଉଁ କେଉଁ ବ୍ୟାକ୍ଟେରିଆଲ ସେଲୁଆଲ ଆମକୁ ପଢ଼ନା ହେ, କ୍ୟୁକି ବ୍ୟାକ୍ଟେରିଆଲ ସେଲୁଆଲ ଏକ କ୍ରୁସିଆଲ ରୋଲ ପ୍ଲେ କରତା ହେ। ମତଲବ ହମାରେ ପାସ କ୍ୟା ହେ, ୟୁକାରିଓଟ ସେଲ ସେଲ ମେ ମାଇଟୋକୋଣ୍ଡ୍ରିଆ କ୍ଲୋରୋପ୍ଲାଷ୍ଟ କା ଖୁଦ କା ମେମ୍ବ୍ରେନ ସିଷ୍ଟମ ହେ, ନ୍ୟୁକ୍ଲିୟସ କା ମେମ୍ବ୍ରେନ ସିଷ୍ଟମ ହେ, ବଟ ବ୍ୟାକ୍ଟେରିଆଲ କୋ ଅଲ ଦୋଜ ଏକ ହି ମେମ୍ବ୍ରେନ ସିଷ୍ଟମ ହେ, ଏକ ହେ ବୋଇ ବ୍ୟାକ୍ଟେରିଆଲ ପ୍ଲାଜମା ମେମ୍ବ୍ରେନ। ଉସକୋ ଛୋଡ଼ କେ ଉସକୋ ପ୍ରୋଟେକ୍ସନ ଦେନେ କେ ଲିଏ ୱହାଁ ପେ ସେଲ ୱାଲ କା ବହୁତ ଜ୍ୟାଦା ଜରୁରତ ହେ, ଠିକ୍ ହେ। ଇସିଲିଏ ସେଲ ୱାଲ ଏକ କି ପ୍ଲେ କି ରୋଲ ପ୍ଲେ କରତା ହେ ବ୍ୟାକ୍ଟେରିଆ କେ ଥ୍ରୁ ଆଉଟ ଲାଇଫ। तो क्या होता है बैक्टीरियल सेल वॉल में, जैसे हम पिछले क्लास में डिस्कस किए थे, क्या क्या है वहाँ पे? पेप्टिडोग्लाइकन लेयर है, राइट? ठीक है, हाँ सर। पेप्टिडोग्लाइकन लेयर नाम नाग एसोसिएटेड पेप्टिडोग्लाइकन, वो सब चीज़ है। देन हम देखते हैं आगे चलकर, देखेंगे बैक्टीरियल कैसे नाम और नाग एसोसिएट है वहाँ पे। सो फेयरली लीजिट दैट लाइज आउटसाइड द प्लाज्मा मेम्ब्रेन। बैक्टेरियल सेल वॉल जो है वो प्लाज्मा मेम्ब्रेन के आउटसाइड में रहता है। एक्सपेक्ट फॉर ऑल फॉर द माइको प्लाज्मा एंड सम आर्किया, मोस्ट बैक्टेरिया हैव स्ट्रॉन्ग सेल वॉल दैट कीप सेफ एंड प्रोटेक्ट फ्रॉम ऑस्मोटिक लाइसिस। ऑस्मोटिक लाइसिस क्या है? लाइसिस क्या है? सेल वॉल ब्रेकडाउन हाँ सेल वॉल रिप्रोडक्शन होता है बैक्टीरिया का लाइसिस मेथड में, सेल लाइस, ब्रॉस्ट होके उसमें अच्छा चल हाँ। जाना। बट ऑस्मोटिक लाइसिस क्यों बोला जाता है, ये ऑस्मोटिक लाइसिस क्यों है? ऑस्मोटिक मीन्स ऑस्मोटिक एक प्रेशर है ना, जो प्रेशर ग्रेडियंट के हिसाब से काम करता है। तो मान लो बैक्टीरिया जो सालाइन वाटर में ग्रो करते हैं, वहाँ पे बैक्टीरिया का सेल वॉल उतना अच्छा नहीं होता, तो फिर वो सैलिनिटी जो है वो बाहर का जो कंसंट्रेशन है वो तो बैक्टीरिया के सेल के अंदर के कंसंट्रेशन से बहुत ज़्यादा है ना, क्योंकि ये बेसिक है वो एसिडिक है, राइट? फिर वहाँ पे इक्विलिब्रियम मेंटेन होने का कोशिश करेगा, जब इक्विलिब्रियम मेंटेन होगा बैक्टीरिया खुद ही मर जाएगा, राइट? तो इसीलिए ऑस्मोटिक लाइसिस मतलब प्रेशर लाइसिस, या कंसंट्रेशन के हिसाब से जो लाइसिस होता है उसको ऑस्मोटिक लाइसिस बोला जाता है। उससे प्रोटेक्ट करने में हेल्प करता है प्लाज्मा मेम्ब्रेन। देखो आर्किया के सेल वॉल में पेप्टिडोग्लाइकन नहीं होता है, बट पेप्टिडोग्लाइकन लाइक पेप्टिडोम्यूरिन, ठीक है, उसको सीडोम्यूरिन भी बोलते हैं, वो होता है। और माइकोप्लाज्मा के जो मेम्ब्रेन है वहाँ पे क्या है, कौन बताएगा? माइकोप्लाज्मा स्यूडोपेप्टिडोग्लाइकन सीडोपेप्टिडोग्लाइकन आर्किया में भी है, ये डिफरेंस मुझे कल बताना। माइकोप्लाज्मा और बहुत सारे लोग, माइकोप्लाज्मा का तो सेलवाल नहीं है ना, बट प्लाज्मा मेम्ब्रेन है ना, तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन उसको कैसे प्रोटेक्ट करता है माइकोप्लाज्मा को? कल मुझे बताना है इसके बारे में, ठीक है। इन स्ट्रॉन्ग वॉल दैट गिव देम सेफ एंड प्रोटेक्ट फ्रॉम द ऑस्मोटिक लाइसिस, गैस सेकेंड पॉइंट। देन कमिंग टू थर्ड पॉइंट, वॉल सेफ एंड स्ट्रेंथ इज प्राइमरीली ड्यू टू पेप्टिडोग्लाइकन। जो पेप्टिडोग्लाइकन है वो सेफ मतलब बैक्टेरियल सेल वॉल का मेन कॉम्पोनेंट है, ठीक है। द सेल वॉल ऑफ मेनी पैथोजेंस हैव कॉम्पोनेंट्स दैट कॉन्ट्रीब्यूट टू देयर पैथोजेनिसिटी, ठीक है। सेल वॉल जो है वो बहुत सारे पैथोजन है। मैं कल ही बोला था कि जो पेप्टिडोग्लाइकन है वो हमारे लिए टॉक्सिक होता है, राइट? तो यहाँ पे वो वही बात बोल रहे हैं। द सेल वॉल ऑफ मोस्ट पैथोजेंस हैव कंपोनेंट दैट कंट्रीब्यूट टू देयर पैथोजेनिसिटी। जो पैथोजेनिसिटी है कई बैक्टीरिया का, ठीक है, तो वो उनका सेल वॉल भी प्ले मतलब टॉक्सिसिटी प्ले रोल करता है। मतलब वहाँ पे जो ट्रांसपोर्टर होते हैं वो जो प्रोटीन्स होते हैं
इफेक्ट ऑफ प्रोटीन, और वहाँ पे जो पेप्टिडोग्लाइकन लेयर है वो भी ठीक है सब मिलके पैथोजेनिसिटी करते हैं। देन द वॉल कैन प्रोटेक्ट ए सेल फ्रॉम टॉक्सिक सब्सटेंस एंड इज द साइट ऑफ एक्शन ऑफ सेवरल एंटीबायोटिक्स। ठीक है, जैसे कि कल रंजीत बोल रहा था, द वॉल कैन प्रोटेक्ट सेल फ्रॉम टॉक्सिक सब्सटेंस, जितने भी टॉक्सिक सब्सटेंस, देखो मैंने कल बोला था कि दो बैक्टीरिया कॉलोनी के अंदर कॉम्पिटिशन होता है। ठीक है, जो कॉम्पिटिशन होता है दो बैक्टीरिया कॉलोनी के अंदर, उस टाइम क्या होता है, बैक्टीरियल सेल वॉल जिसका जितना अच्छा है वो उतना ज़्यादा टाइम सर्वाइव करता है। ठीक है, वहाँ पे मैंने दिखाया था ना एक, मतलब दो डिफरेंट डिफरेंट कॉलोनी, वो उनके बीच में भी कंपटीशन होता रहता है, ऑल्दो वो अपना प्लाज्मिड वाला जीन को शेयर करे या ना करे वो सब मायने नहीं रखता है। जब खाने के बात आता है तब खाना नहीं होता है तो फिर वहाँ पे झगड़ा शुरू हो जाता है दो बैक्टीरिया के अंदर, तो वहाँ पे बैक्टीरियल सेल वॉल बहुत इंपॉर्टेंट प्ले रोल करता है। ठीक है, देन बैक्टीरियल सेल वॉल का स्ट्रक्चर कैसा होता है, देखो राइट साइड में जो है वो ग्राम नेगेटिव सेल वॉल है और जो लेफ्ट साइड में है वो ग्राम पॉजिटिव सेल वॉल है। ठीक है, ग्राम नेगेटिव सेल वॉल का मेन फीचर जो है, ठीक है, वहाँ पे पेरीप्लाज्मिक स्पेस बहुत ज़्यादा होता है, बट ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया में ये पेरीप्लाज्मिक स्पेस नहीं होता है। देख रहे हो क्वेश्चन दिख रहा है, देखो ये जो पेरीप्लाज्मिक स्पेस है ये ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया में ज़्यादा होता है, यहाँ पे पेरीप्लाज्मिक स्पेस नहीं है। ठीक है, ऑल दोस पेप्टिडोग्लाइकन लेयर जो है ग्राम पॉजिटिव का वो बहुत मोटा है। ठीक है, बट दिक्कत क्या होता है, ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया क्यों अच्छे से ग्रो नहीं कर पाते हैं पेट्री प्लेट में, मोस्ट जो पेट्री प्लेट में ग्रो करते हैं जो बैक्टीरिया वो मोस्टली ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया होते हैं, और जो कॉन्टेमिनेंट्स होते हैं, कॉन्टेमिनेंट्स मतलब तुम कोई बैक्टीरिया ग्रो कर रहे हो वहाँ पे एक फॉरेन स्पेसीज आके ग्रो कर गया, मतलब कोई अदर स्पेसीज आके बैक्टीरिया का ग्रो किया, उसको कॉन्टेमिनेंट बोलते हैं। ठीक है, वो कॉन्टेमिनेंट जो होते हैं वो मोस्टली ग्राम नेगेटिव होते हैं, तो वो जब वहाँ पे ग्रो करने लगते हैं पेट्री प्लेट में, मान के चलो यहाँ पे एक बैक्टीरिया है, ये व्हाइट पर्सन में एक बैक्टीरिया के कॉलोनी है, ये डार्क ब्लैक पर्सन में वहाँ पे एक बैक्टीरियल कॉलोनी है। ठीक है, तो वहाँ पे क्या होगा ना, ये जो ब्लैक वाला कॉलोनी है ये ग्राम नेगेटिव होगा, मतलब कॉन्टेमिनेंट्स होगा, तो वो फिर अपना पेरीप्लाज्मिक स्पेस के अंदर बहुत सारे टॉक्सिक मटेरियल डिग्रेडेबल और जो एंजाइम है डिग्रेडेशन करते हैं सेल वॉल को, उनको सब सिंथेसिस करने लगेगा, क्योंकि उसको कंपटीशन करना है किसके साथ, व्हाइट वाला से, व्हाइट वाला ग्राम पॉजिटिव है, राइट, ब्लैक मीन्स नेगेटिव व्हाइट मीन्स पॉजिटिव, हम ऐसे सोचते हैं राइट। तो ये जो ब्लैक वाला पोर्शन है, ब्लैक वाला जो बैक्टीरिया है वो पेरीप्लाज्म, फॉर एग्जांपल बोल रहा हूँ, बट ये बैक्टीरियल सेल वॉल का स्ट्रक्चर है। ठीक है, बाद में मुझे नहीं पूछना कि सर ये तो बैक्टीरियल सेल वॉल के स्ट्रक्चर को देख के बैक्टीरिया बता दिया, फॉर एग्जांपल बोल रहा हूँ। ठीक है, मेरा वॉइस आ रहा है अच्छे से? हाँ यस सर ओके, सो क्या होता है ना, ये जो ब्लैक वाला पोर्शन है ये मान के चलो ये ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया है, और ये जो व्हाइट वाला पोर्शन है वो ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया, तो ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया जो है वो क्या करेगा, अपना पेरीप्लाज्मिक स्पेस के अंदर बहुत सारे एंजाइम डिग्रेडेबल, जो ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया का सेल वॉल को डिग्रेड कर सकते हैं, बहुत सारे टॉक्सिक मटेरियल, ठीक है, वो सब सिंथेसिस करने लगेगा। फिर वो क्या होगा, वहाँ पे हमारा बैक्टीरिया के सेल वॉल में 5 टाइप का सिस्टम है ट्रांसपोर्ट करने के लिए, जो हम एक्वापोरिन वगैरह पढ़े थे, चैनल प्रोटीन। ठीक है, यहाँ पे टाइप 5, मतलब मेनली 5 टाइप का सिस्टम है जो हेल्प करता है बैक्टीरिया को सेल से बाहर कुछ देना है तो देने के लिए, फिर अंदर लाने के लिए वो हेल्प करता है, क्योंकि देखो ये कॉम्प्लेक्स सिस्टम है ना, यहाँ पे हमारे सेल में क्या होता है, बस प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, बट बैक्टीरिया के पास क्या है, पेप्टिडोग्लाइकन लेयर है, सेल वॉल है, ठीक है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, तीनों है, तो वहाँ पे बैक्टीरिया को एक डिफरेंट एनवायरनमेंट मिलता है, डिफरेंट डिफरेंट जगह पे, आई मीन जो पेरीप्लाज्मिक स्पेस है उसके अंदर एक डिफरेंट पीएच है, वो 6 से कम होता है, एसिडिक पीएच होता है, तो बैक्टीरिया के अंदर ऑलमोस्ट 6 के आसपास पीएच होता है,
बाहर कुछ भी हो बैक्टीरिया को फर्क नहीं पड़ता है। तो इतना सारा चीज़ को मेंटेन करने के लिए कैसे मेंटेन किया जाएगा, वहाँ पे सेल वाल मतलब आउटर मेम्ब्रेन जो है उसके ऊपर और प्लाज्मा मेम्ब्रेन के ऊपर बहुत सारे रिसेप्टर प्रोटीन है, जैसे कि एक्वापोरिन्स, हमारे हम देखे थे एक्वापोरिन्स, चैनल प्रोटीन, उस टाइप का प्रोटीन प्रेजेंट है, उसको 5 टाइप में डिवाइड किया गया है। ठीक है, किसी को चाहिए होगा तो मैं उसको बता दूंगा फिर कि वो 5 टाइप कैसा है, वो कैसे काम करते हैं। तो वो क्या करते हैं ना, वो प्लाज्मा वो कॉम्प्लेक्स सिस्टम बैक्टीरिया को हेल्प करता है अपना जो जो भी सब्सटेंस है उसको इम्पोर्ट करना है या एक्सपोर्ट करना है सेल से, तो वो प्लाज्मा मेम्ब्रेन, पेप्टिडोग्लाइकन और आउटर मेम्ब्रेन को क्रॉस करके वो मेथड के थ्रू इम्पोर्ट या एक्सपोर्ट कर सकता है। ठीक है, तो ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया सेल वॉल जो है वो क्यों ज़्यादा इफेक्टिव है देन ग्राम पॉजिटिव, ड्यू टू दिस पेरीप्लाज्मिक स्पेस। पेरीप्लाज्मिक स्पेस में जो एंजाइम वगैरह रहता है वो या टॉक्सिक मटेरियल रहता है वो ग्राम पॉजिटिव सेल वॉल का जो सेल वॉल को डिग्रेड कर देता है। ठीक है, वो इसीलिए ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया मोर कॉमन है जब हम लैब में ग्रो करते हैं। ठीक है, समझ गए। बहुत सारे ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया ऐसे भी है जो डिजीज कॉज करते हैं, क्योंकि हमारे लिए जो पेप्टिडोग्लाइकन है वो बहुत टॉक्सिक है। ठीक है, जो ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया है उसके पास पास पेप्टिडोग्लाइकन लेयर बहुत अच्छा वाला है, बट ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया के पास पेप्टिडोग्लाइकन लेयर अच्छा नहीं है। क्लियर, या किसी को यहाँ पे कुछ डाउट है? आई थिंक नो डाउट। नमस्ते। ओके, सो यहाँ पे हम देखते हैं कुछ वही उसका थोड़ा ज़्यादा डिटेल्स में कैरेक्टरिस्टिक। ठीक है, द ग्राम पॉजिटिव सेल वॉल कंसिस्ट ऑफ ए सिंगल 20 to 80 नैनोमीटर थिक होमोजेनियस पेप्टिडोगाइकन और म्यूरिन लेयर लाइंग आउटसाइड द प्लाज्मा मेम्ब्रेन। ठीक है, जो ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया है उसका जो सेल वॉल है वो 20 to 80 नैनोमीटर थिक होता है, मतलब जो पेप्टिडोग्लाइकन लेयर है वो बहुत मोटा होता है, याद रखना 20 to 80। ठीक है, इन कॉन्ट्रास्ट द ग्राम नेगेटिव सेल वॉल इज क्वाइट कॉम्प्लेक्स। ठीक है, इट हैज 2 to 7 नैनोमीटर पेप्टिडोग्लाइकन। कंपेयर कर रहे हो यहाँ पे 20 to 80 नैनोमीटर थिक, यहाँ पे 2 to 7, कितना पतला है यहाँ पे, बट स्टिल ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया को पेट्री प्लेट में ग्रो अच्छे से नहीं करने देता है। ठीक है, पेरिप्लाज्मिक स्पेस के वजह से जो वहाँ पे एंजाइम वगैरह है, देन नैनोमीटर मतलब यहाँ पे हमको ये पता चला कि 2 to 7 नैनोमीटर है ग्राम नेगेटिव का, जो नेगेटिव है उसके पास उतना सक्सेस नहीं मिलता है इसीलिए 2 to 7, और जो पॉजिटिव है उसको सक्सेस मिलता है 20 to 80। ठीक है, ये याद रखना। देन द पेप्टिडोग्लाइकन लेयर सराउंडेड बाय ए 7 to 8 नैनोमीटर थिक आउटर मेम्ब्रेन। ठीक है, 2 to 7 नैनोमीटर पेप्टिडोग्लाइकन, ठीक है, 7 to 8 नैनोमीटर थिक आउटर मेम्ब्रेन। ठीक है, देन कमिंग इनटू पेरिप्लाज्मिक स्पेस। क्या होता है पेरिप्लाज्मिक स्पेस, जो ग्राम पॉजिटिव सेल है उसके पास पेरिप्लाज्मिक स्पेस हो सकता है बट वो बहुत छोटा है कंपैरेटिवली टू ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया। ठीक है, इसीलिए लिखा हुआ है ग्राम पॉजिटिव सेल्स मे हैव पेरिप्लाज्म इवन इफ दे लैक ए डिस्क्रीट ओबियस पेरिप्लाज्म स्पेस, व्हाइल ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया रेंज फ्रॉम 1 नैनोमीटर to 71 नैनोमीटर। कंपेयर कर रहे हो, यहाँ पे 80 नैनोमीटर ग्राम पॉजिटिव का पेप्टिडोग्लाइकन लेयर है, राइट, बट यहाँ पे जो ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया है उसका पेरिप्लाज्मिक स्पेस 71 नैनोमीटर है, आई मीन 80 के आसपास। तो जो पेरिप्लाज्मिक स्पेस में जो टॉक्सिक सब्सटेंस जो एंजाइम होगा वो यहाँ पे कितना ज़्यादा होता है। ठीक है, क्लियर। तो नेक्स्ट पॉइंट चलते हैं, ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया कंटेन्स मेनी प्रोटीन्स दैट पार्टिसिपेट इन न्यूट्रिएंट एक्विजिशन, फॉर एग्जांपल हाइड्रोलिटिक एंजाइम अटैकिंग द न्यूक्लिक एसिड एंड फॉस्फोरिलेटेड मॉलिक्यूल एंड बाइंडिंग प्रोटीन्स इन्वॉल्व इन ट्रांसपोर्ट ऑफ मटेरियल इनटू द सेल। ठीक है, जो हम अभी डिस्कस कर रहे थे कि जो ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया है उसके पास पास बहुत सारे एंजाइम्स प्रेजेंट है, बहुत सारे टॉक्सिक मटेरियल प्रेजेंट है। ठीक है,
तो वो ऐसे ही काम करता है, मतलब बहुत सारे हाइड्रोलिटिक एंजाइम है जो न्यूक्लिक एसिड को जाके अटैक करते हैं, जिसका जो कॉम्पिटिटर माइक्रो ऑर्गेनिज्म होता है वहाँ पे। क्लियर? तो और क्या करता है वो, फॉस्फोरिलेटेड मॉलिक्यूल, न्यूक्लिक एसिड एंड जो भी फॉस्फोरिलेटेड, फॉस्फोरिलेटेड मतलब जहाँ पे एटीपी होता है, एटीपी होता है मतलब पी होता है, सिंगल पी फॉस्फोरस होता है, एटीपी टू एटीपी फॉर्मेशन होके वहाँ पे एक फॉस्फोरस चला गया, दैट मीन्स जहाँ पे एनर्जी होता है वो उसी जगह को अटैक करता है। कौन अटैक करता है? जो ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया का हाइड्रोलिटिक एंजाइम्स है। समझ में आया है ये बात? यस सर। ओके, एंड बाइंडिंग प्रोटीन्स इन्वॉल्व इन ट्रांसपोर्ट ऑफ मटेरियल इनटू द सेल। देखो, ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया के पास ऐसा ट्रांसपोर्ट, मतलब ऐसे प्रोटीन है जो ट्रांसपोर्ट में हेल्प करते हैं सेल के अंदर, तो वो जाके ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया के सेल वॉल में बाइंड कर जाएगा, तो वो तो आसानी से अपना जो टॉक्सिक मटेरियल है उसको पास कर देगा, राइट? तो फिर कौन वल्नरेबल हुआ? जो कल मैंने क्वेश्चन पूछा था कि ग्राम पॉजिटिव ज़्यादा इफेक्टिव है या ग्राम नेगेटिव है, क्या होगा आंसर? ग्राम नेगेटिव। एग्जैक्टली, ठीक है। देन फिफ्थ पॉइंट हुआ, सर हाँ यस, सर मगर ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया तो टाइटली पैक्ड होता है ना, वो कैसे जल्दी अटैक हो जाता है? क्योंकि देखो टाइटली अटैक होता है। देखो यहाँ पे एक ही चीज़ तुमको सब कुछ बता देगा, लास्ट पॉइंट देखो, नंबर 4 पॉइंट के लास्ट लाइन, एंड बाइंडिंग प्रोटीन्स इन्वॉल्व इन द ट्रांसपोर्ट ऑफ मटेरियल इनटू द सेल। ठीक है, जो बाइंडिंग प्रोटीन होता है इन्वॉल्व इन ट्रांसपोर्ट ऑफ मटेरियल, तो जो भी बैक्टीरिया, ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया है उसके पास जो भी एंजाइम्स है, हाइड्रोलिटिक एंजाइम हो गया या कोई भी टॉक्सिक मटेरियल हो गया, वो ये जो बाइंडिंग प्रोटीन होते हैं वो वहाँ पे ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया के सेल के ऊपर जाते हैं, बाइंड कर लेते हैं। बाइंड करने के बाद क्या होता है ना, जो ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया, जो मॉलिक्यूल जाता है ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया के अंदर जाए, फिर वो भेज देता है, भेज देने के बाद क्या होता है, ये हाइड्रोलिटिक एंजाइम्स, हाइड्रोलिटिक एंजाइम्स मीन्स वो किसको अटैक करते हैं, वो न्यूक्लिक एसिड एंड फॉस्फोरिलेटेड मॉलिक्यूल। ठीक है, मैं होगा ऐसे कर लेगा, सबको दिख रहा है ना स्क्रीन, स्क्रीन हाँ सर, यस सर। तो देखो यहाँ पे एक चीज़ है बाइंडिंग प्रोटीन्स। ठीक है, ये बाइंडिंग प्रोटीन क्या होता है, मान के चलो ये एक ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया है, और ये एक ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया। देखो इसके पास दो लेयर है पेप्टिडोग्लाइकन का, मोटा मोटा दो लेयर, राइट? इसके पास सर कुछ पॉजिटिव, शो नहीं कर रहा सर, कुछ दिखाई नहीं दे रहा है। रुको रुको लाइन पे रुको, वो दिखेगा, अभी मैं थोड़ा लिख लूँ उसके बाद दिखेगा, डोंट वरी। देखो अभी दिख रहा है सबको? यस सर। ठीक है, यहाँ पे नेगेटिव बैक्टीरिया है, यहाँ पॉजिटिव बैक्टीरिया है। ठीक है, पॉजिटिव बैक्टीरिया के पास ये जो लाइन है ये पेप्टिडोग्लाइकन लेयर है। ठीक है, ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया क्या क्या, पहले अपना जो बाइंडिंग प्रोटीन है, यहाँ पे जो बाइंडिंग प्रोटीन है उसको भेजा कि जाओ तुम पॉजिटिव बैक्टीरिया के सेल वॉल के ऊपर बाइंड कर लो। जब सेल वॉल के ऊपर बाइंड किया तो फिर उसको बोल, एक रूम का मतलब एक रूम का लॉक होता है ना, तो पॉजिटिव बैक्टीरिया का जो लॉक है उसका की उसको उसके पास है, किसके पास, एक ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया के पास। जब बाइंड हो गया तभी उसका जो चैनल प्रोटीन से, जो चैनल है जो पास करता, मतलब अलाउ करता है बहुत सारी चीज़ को सेल के अंदर, फिर वो क्या होगा, ग्राम पॉजिटिव की लगेगा, ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया को लगेगा कि हाँ जो चीज़ आ रहा है वो मेरा है। क्यों?
क्यों? क्योंकि वहाँ पे बाइंडिंग प्रोटीन्स प्रेजेंट है जो इन्वॉल्व है इन ट्रांसपोर्ट ऑफ मटेरियल इनटू द सेल, राइट? समझ में आ रहा है कि नहीं? ठीक हाँ सर, है, जब बाइंडिंग प्रोटीन अलाउ कर देगा कि हाँ तुम जा सकते हो, फिर ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया क्या करेगा, बहुत सारे जो अपने पास जो एंजाइम है जो इस पेरिप्लाज्मिक स्पेस के अंदर जो एंजाइम रखा हुआ है ठीक है, उसको भेजेगा ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया के अंदर। ठीक है, भेज दिया। भेजने के बाद क्या होगा, हाइड्रोलिटिक एंजाइम जो है वो अटैक क्या किसको करते हैं, न्यूक्लिक एसिड एंड फॉस्फोरिलेटेड मॉलिक्यूल। न्यूक्लिक एसिड मतलब इधर वो डीएनए आरएनए को क्लिप कर देंगे, मतलब ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया का जीन को ख़त्म कर देंगे, वो ही मर जाएगा। नहीं तो फॉस्फोरिलेटेड कर देंगे, किसको, जितने भी मॉलिक्यूल है। फॉस्फोरिलेटेड मॉलिक्यूल को अटैक करेगा, दैट मीन्स फॉस्फोरस क्या है, एटीपी जो है वो क्या है, किससे बना हुआ है, एडिनोसिन ट्राई फॉस्फेट, थ्री फॉस्फेट, फॉस्फेट ग्रुप पड़वा है थ्री एडिनोसिन। फॉस्फेट ग्रुप्स। ठीक है, तो फॉस्फेट हमारे बॉडी में की प्ले रोल अदा करता है, आई मीन एटीपी जो काम करता है एनर्जी के हिसाब से वो फॉस्फेट है। तो जो भी फॉस्फोरिलेटेड मतलब मान के चलो तुम्हारे पास ग्लूकोज है, ठीक है, ग्लूकोज के पास एक एटीपी मतलब एक पी आ गया, सिंगल पी, तो फिर वो फॉस्फोरिलेटेड हो गया। तो वहाँ पे क्या होता है, एटीपी एडीपी को कन्वर्ट होता है कि नहीं, जहाँ पे हाँ सर, फॉस्फोरिलेशन होता है। एडीपी। हाँ यस, अरे जहाँ पे फॉस्फोरिलेशन, हाँ जहाँ पे फॉस्फोरिलेशन होता है ठीक है, वहाँ पे एटीपी एडीपी को कन्वर्ट होता है कि नहीं? होता है कि? एटीपी एडीपी से फॉर्मेशन होता है। एटीपी लगता है तो एक वन पी लग जाता है तो एडीपी फॉर्मेशन होता हाँ है। मैं तो वही बोल रहा हूँ, एटीपी एडीपी को फॉर्म होता है, ट्रांसफर होता है, मतलब एटीपी जो है वो एक अपना एक पी को डोनेट कर दिया किसको, जो भी मॉलिक्यूल है वहाँ पे, तो फिर वो एडीपी को कन्वर्ट हो गया एटीपी। फिर जब उसके पास और एक पी आ जाएगा वहाँ पे, फिर वो एटीपी को कन्वर्ट हो जाएगा, एडीपी एटीपी को कन्वर्ट हो जाएगा। तो वही है, मतलब फॉस्फोरिलेटेड मतलब क्या है, एक मॉलिक्यूल ऐसा है जिसके पास फॉस्फोरस है, ठीक है, फॉस्फोरस मतलब एटीपी का वही पी, समझ रहे हो, एटीपी का वही पी जो एडीपी को कन्वर्ट होने के बाद जिसको डोनेट करके गया है। समझ में नहीं आ रहा है, रुको 2 मिनट रुको, मैं तुमको दिखा देता हूँ। तो मान के चलो अभी दिख रहा है सबको, एटीपी वाला, यस सर, ठीक है, एटीपी देखो यहाँ पे ग्लूकोज है, मान लो तुम्हारे पास ग्लूकोज है, तो एटीपी मतलब माइ जो ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया है उसके पास ग्लूकोज है, ठीक है, वो एटीपी वहाँ पे क्या हुआ ना, एडीपी को कन्वर्ट हुआ और एक पी ग्लूकोज को दे दिया, यहाँ पे दिख रहा है सबको पी छोटा सा, ठीक है, यस सर जब पी दे दिया ग्लूकोज को, तो ग्लूकोज फॉस्फोरिलेटेड हो गया, ठीक है, तो ग्राम नेगेटिव का जो बैक्टीरिया है, ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया का जो हाइड्रोलिटिक एंजाइम है वो आइदर न्यूक्लिक एसिड को अटैक करता है, नहीं तो फॉस्फोरिलेटेड मॉलिक्यूल। यहाँ पे ग्लूकोज जो है वो फॉस्फोरिलेटेड मॉलिक्यूल है, दैट मीन्स उसके पास एक एनर्जी है, जिसके पास एनर्जी है वो उसको अटैक करेगा, कौन, हाइड्रोलिटिक एंजाइम, तो इनडायरेक्टली वो क्या करता है, सेल को पूरा ख़त्म कर देता है, आइदर वो एनर्जी को अटैक करता है, नहीं तो उसका जो जेनेटिक हेरिडिटी है मतलब कोई भी तुम्हारे घर को लूटने की कोशिश करेगा, ठीक है, वो क्या करेगा, आइदर तुम्हारा सब कुछ पैसा ले लेगा, नहीं तो तुमको सबको मारने का कोशिश करेगा, मतलब जीन को ख़त्म करने का कोशिश करेगा, वही होता है हाइड्रोलिटिक एंजाइम। जो ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया का है वो ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया को ऐसे ही ख़त्म करता है, ठीक है,
सबका क्लियर हुआ या किसी को डाउट है यहाँ पे? ठीक हाँ सर, हाँ सर। ओके, तो देन और जो फिफ्थ पॉइंट है वो है डीनाइट्रिफाइंग एंड केमोलिथो ऑटोट्रोफिक बैक्टीरिया ऑफन हैव इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट प्रोटीन्स इन देयर पेरिप्लाज्म। केमोलिथो ऑटोट्रोपिक क्या है? केमो ऑटोट्रोपिक, केमोलिथो ऑटोट्रोपिक में डिफरेंस क्या है? कोई बताएगा? हमको देखना पड़ेगा, मतलब बैक्टीरिया का जो इकोलॉजी है वो कैसा है, नहीं तो यार ये एग्जाम में आता है केमोलिथो ऑटोट्रोपिक, केमो ऑटोट्रोपिक, स्यूडो हेटरोट्रोपिक। ठीक है। तो जो केमोटोट्रोपिक्स होते हैं वो ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल को यूज करके एनर्जी प्रोडक्शन करते हैं। और केमोलिथोटोट्रोफिक नो सर, इनऑर्गेनिक को यूज करते हैं, ऑक्सीडेशन होता है उसका। केमोलिथोटोट्रोफिक क्या है? वही वही तो केमोलिथो इनऑर्गेनिक। ऑटोट्रोपिक। ओके, तो केमोऑटोट्रोपिक। वो तो केमिकल सिंथेसिस करते हैं ना, इसीलिए उसे केमो ऑटोट्रोप्स कहा जाता है। देखो केमोलिथो ऑटोट्रोफ है एक केमो ऑटोट्रोफ के एक सब स्पीसीज, मतलब उसको सब डिवाइड किया गया है केमोलिथो ऑटोट्रोफिक जो ऑर्गेनिक को यूज करता है। ठीक है, तो डीनाइट्रिफाइंग बैक्टीरिया एंड केमोलिथो ऑटोट्रोफिक बैक्टीरिया जो है वो ऑफन हब, मतलब उनके पास इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट प्रोटीन होता है कहाँ पे? पेरिप्लाज्म में। देखो पेरिप्लाज्म में सब कुछ एंजाइम वगैरह होता है, राइट? तुम माइटोकॉन्ड्रिया को कंपेयर करोगे, माइटोकॉन्ड्रिया को के स्ट्रक्चर बारे में याद करोगे, तो माइटोकॉन्ड्रिया के जो फिंगर लाइक स्ट्रक्चर और प्लाज्मा मेम्ब्रेन के अंदर जो स्पेस होता है उसको क्या बोलते हैं? माइटोकॉन्ड्रियल स्पेस। इंटर मेम्ब्रेन स्पेस, तो उसको ही पेरिप्लाज्म यहाँ पे बोला गया, मतलब बोला जाता है। ठीक है, तो वहाँ पे हमारा सब कुछ, सब एंजाइम वगैरह होता है जो इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन प्रोटीन सिंथेसिस करता है, तो यहाँ पे वो ही होता है। जो डीनाइट्रिफाइंग बैक्टीरिया केमोलिथोट्रोपिक बैक्टीरिया है उनके पास जो इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट प्रोटीन है पेरिप्लाज्म में वो इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन में हेल्प करता है, मतलब इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट में हेल्प करता है। देन द पेरिप्लाज्मिक स्पेस ऑल्सो कंटेन एंजाइम इन्वॉल्व इन पेप्टिडो ग्लाइकन सिंथेसिस एंड द मॉडिफिकेशन ऑफ द टॉक्सिक कंपाउंड दैट कुड हार्म द सेल। ठीक है, कोई भी ग्राम पॉजिटिव, देखो जब एक दो बैक्टीरिया के अंदर कंपटीशन होता है ग्राम पॉजिटिव ग्राम नेगेटिव के अंदर, तो ये भी ग्राम नेगेटिव जो है वो भी टॉक्सिक मटेरियल सिंथेसिस करेगा, उसको प्रोड्यूस करेगा, फिर ग्राम पॉजिटिव को मारने के लिए भेजेगा, पॉजिटिव भी वही करेगा। ठीक है, बट नेगेटिव क्यों अच्छे से ग्रो करता है? उसके मतलब उसके एक और एक वजह ये है कि द मॉडिफिकेशन ऑफ टॉक्सिक कंपाउंड दैट कुड हार्म द सेल। नेगेटिव के पास पेरिप्लाज्मिक स्पेस बहुत ज़्यादा है, ठीक है, पॉजिटिव के पास पेरिप्लाज्मिक स्पेस बहुत कम है, तो क्या होता है पॉजिटिव को अपने सेल के अंदर अंदर ला के जो टॉक्सिक कंपाउंड है उसको शायद मॉडिफाई करना पड़ता होगा, बट जो नेगेटिव है नेगेटिव अपना पेरिप्लाज्मिक स्पेस में ही उसको मॉडिफाई करके फिर अपना सेल के अंदर लेके जाता है, इसीलिए जो ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया है वो अच्छे से ग्रो करते हैं कंपेरेटिवली ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया। ठीक है, क्लियर? हाँ जी। हाँ सर। ओके, देन ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया डू नॉट अपीयर टू हैव एज मेनी पेरिप्लाज्मिक प्रोटीन्स, रादर दे सीक्रेट सेवरल एंजाइम्स ऑफन कॉल्ड एक्सो एंजाइम्स। याद रखना एक्सो एंजाइम्स, या एग्जाम में आता है कि जो एक्सो एंजाइम है उसको कौन सिंथेसिस करता है। ठीक है, तो वो उसको ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया सिंथेसिस करता है। क्लियर? अभी तक क्लियर? नेक्स्ट चले? ओके, हाँ सर। सो नेक्स्ट है पेप्टिडोग्लाइकन लेयर। देखो हम जो डिस्कस किए हुए थे वहाँ पे नाम और नाक के बारे में डिस्कस किए हुए थे, राइट? दो सुगर, नाम और नाक दो सुगर के डेरिवेटिव है जिसका नाम है एन एसिटिल ग्लूकोजामाइन एंड एस एसिटिल मुरमामिक एसिड। ठीक है,
क्लियर। एंड द सेवरल डिफरेंट अमीनो एसिड, वहाँ पे बहुत सारे डिफरेंट अमीनो एसिड अटैच होके रहते हैं नाम और नाक को, 52 ग्लाइकन लेयर अटैच होके रहता है। तो नाम और नाक का 52 ग्लाइकन लेयर के अरेंजमेंट में बहुत बड़ा रोल है, मतलब वो नाम और नाक 52 ग्लाइकन लेयर को स्टेबल करके रखते हैं। देन थर्ड पॉइंट, द प्रेजेंस ऑफ डी अमीनो एसिड प्रोटेक्ट अगेंस्ट अटैक बाय द मोस्ट 50 डेज। ठीक है, हमारे पास जो अमीनो एसिड है वो एल है या डी है? डी ओके, डी एल किसके, एल फॉर्म का जो मॉलिक्यूल है वो किसके पास है? प्रोकैरियोट्स प्रोकैरियोट्स में किसके पास? सभी प्रोकैरियोट्स में नहीं होता सभी नहीं स्पेसिफिक कुछ है है। और बैक्टीरिया कल मैंने बोला था, कल डिस्कस करने के टाइम लास्ट को, आरके बोला था शायद, आरके का स्पेशल कैरेक्टर, बैक्टीरिया। हाँ सर हाँ सर आरके का स्पेशल कैरेक्टरिस्टिक यही है कि उसके पास एल टाइप का अमीनो एसिड है। ठीक है, अमीनो एसिड बहुत सारे एंजाइम्स है। देन मैनी बैक्टीरिया सब्स्टिट्यूट अनदर डाई अमीनो एसिड यूजुअली एल लाइसिन इन द थर्ड पोजिशन ऑफ मेजो डामिनोफिलिक एसिड। ठीक है, तो इसको लास्ट पॉइंट तुमको याद रखने का ज़रूरत नहीं है, बट तुम्हारे अच्छे के लिए तुम याद रख सकते हो, तो कोई बात नहीं। तो नेक्स्ट, यहाँ पे उसको ही थोड़ा डिस्टर्ब किया गया है कि जो चेन लिंक हुआ है नाम और नाक के बीच में वो कैसे हुआ है। देखो, यहाँ पे नाम और नाक है, उसके पास एक एल आलानिन, फिर डी जी एल यू, देन डी ए पी, देन डी एल एन। ठीक है, तो ऐसे ही इस तरफ भी है, मतलब यहाँ से जो स्ट्रक्चर है मतलब नीचे से ऊपर, वो ऐसे ही ऊपर से नीचे यहाँ पे है। ठीक है, याद रखना होगा तो, और बस तुम इतना याद रखो कि वहाँ पे पेप्टाइड इंटर ब्रिज होता है जो हेल्प करता है, जो ये वाला पोर्शन है डी एल एन इन से डी ए पी को कनेक्ट करता है। ठीक है, वो है पेप्टाइड इंटर ब्रिज जो ग्लाइसिन से बना हुआ होता है। ठीक है, ऑफन द कार्बोक्सिल ग्रुप ऑफ द टर्मिनल डी एलानिन इज कनेक्टेड डायरेक्टली टू द अमीनो एसिड ग्रुप ऑफ डाई अमीनोफ्लिक एसिड। तुमको ये सब याद रखना ज़रूरत नहीं है, बट पेप्टाइड इंटर ब्रिज ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया में प्रेजेंट होता है। ठीक है, मोस्टली पेप्टाइड इंटर ब्रिज ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया में पाया जाता है कंपेरेटिवली टू द ग्राम नेगेटिव। ठीक है, यहाँ पे देखो, ये जो पेप्टिडोग्लाइकन लेयर है, पेप्टाइड पेप्टाइड चेन जो है, ठीक है, और पेप्टिडोग्लाइकन इंटर ब्रिज है, उसको स्टेबल करके रखने में कौन हेल्प करता है? नाम और नाग। ठीक है, लाइन पे रुको, मैं चार्जर लेके आता हूँ, वन सेकेंड। ठीक है, तो उसके बाद है ग्राम पॉजिटिव सिलोल, सबको सुनाई दे रहा है कि नहीं अच्छे से? हाँ सर ओके, देन ग्राम पॉजिटिव का सिलोल। ठीक है, यहाँ पे तुम देख रहे हो लिपोथोइक एसिड एंड थियोइक एसिड। देन उसके बाद जो पेप्टिडोग्लाइकन लेयर है वो बहुत एक्सटेंसिव है, मतलब बहुत मोटा है। देन छोटा पेरिप्लाज्मिक स्पेस है, बहुत ही छोटा। देन प्लाज्मा मेम्ब्रेन है। ठीक है, ठीक है, देन द ग्राम पॉजिटिव सेलवाल कंटेन्स लार्ज अमाउंट ऑफ थियोइक एसिड, पॉलीमर्स ऑफ ग्लिसरॉल, ऑल
रिबिटल जॉइन बाय द फॉस्फेट ग्रुप। ठीक है, देखो ये जो भी स्लाइड में मैंने एक एक लाइन दिया हुआ है ये सब एग्जाम में आ चुका है, नहीं तो आने वाला है क्वेश्चन, तो इसको स्किप कभी भी मत करना। ठीक है, सर आया था इस बार सिर्फ पेट पर। अच्छा इसीलिए तो बोल रहा हूँ, मतलब स्लाइड में जो सर चीजें, फर्स्ट क्वेश्चन था, मतलब नेगेटिव बैक्टीरियम का सेल वॉल में क्या पाया जाता है? अच्छा क्या आंसर, मतलब क्वेश्चन क्या था टोटल ऑप्शंस? टिकोइक एसिड और लिपोपॉलीसेकेराइड, और दो ऑप्शन याद नहीं है सर। काइटिन और सेल्यूलोज, काइटिन सेलुलोज तो नहीं है, राइट? लिपोपॉलीसेकेराइड। एग्जैक्टली ठीक है, तो नेक्स्ट चलते हैं थियोइक एसिड के बारे में, क्योंकि क्यों हम थियोइक एसिड के बारे में हमको जानना चाहिए। ठीक है, देखो अमीनो एसिड जो होता है डी एलानिन का सुगर ग्लूकोज अटैच टू द ग्लिसरॉल और रिबिटल ग्रुप। ठीक है, जो थियोइक एसिड है वो ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया में कभी भी नहीं पाया जाता है, तो ये ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया का एक डिस्टिंग्विश कैरेक्टरिस्टिक है दैट ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया के पास थियोइक एसिड होता है। ठीक है, देन और क्या ऑप्शन है? थियोइक एसिड अपीयर टू एक्सटेंड द सरफेस ऑफ द पेप्टिडोग्लाइकन, जो पेप्टिडोग्लाइकन लेयर है उसके सरफेस के ऊपर थियोइक एसिड रहता है। ठीक है, तो थियोइक एसिड नेगेटिवली चार्ज होता है, ठीक है, तो ये ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया का सेल वॉल को तो जो ग्राम पॉजिटिव का सेल वॉल है, ठीक है, उसको नेगेटिव चार्ज देने में हेल्प करता है। तो ग्राम पॉजिटिव सेल वॉल के साथ इसीलिए वो बाइंड होके वहाँ पे रहता है। ठीक है, देन ग्राम पॉजिटिव सेल वॉल के बारे में क्या क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट है? ठीक है, स्टेफलोकोकाई एंड मोस्ट ऑफ द ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया हैव ए लेयर ऑफ प्रोटीन ऑन द सरफेस ऑफ देयर सेल वॉल पेप्टिडोग्लाइकन व्हिच आर इन्वॉल्व इन द इंटरेक्शन ऑफ द सेल विथ इट्स एनवायरमेंट। ठीक है, सम मतलब जो स्टेफलोकोकाई एंड मोस्ट ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया है उनके जो लेयर ऑफ प्रोटीन है ऑन द सरफेस ऑफ द मतलब सेल वॉल के ऊपर, सेल वॉल मतलब पेप्टिडोग्लाइकन, क्योंकि पेप्टिडोग्लाइकन आउटर लेयर है और वो सबसे मोटा लेयर है, देन उसके ऊपर जो लेयर होता है प्रोटीन का वो आजे कैरियर प्रोटीन काम करता है। ठीक है, इसीलिए तो ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया को अच्छे से अटैक कर पाता है। ठीक है, देन सेकेंड पॉइंट क्या है? सम आर नॉन कोवेलेंटली अटैच टू द पेप्टिडोग्लाइकन, थियोइक एसिड और रिसेप्टर्स, एग्जाम्पल एस लेयर प्रोटीन। एस लेयर प्रोटीन के बारे में हम डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो जो कोवेलेंटली अटैच पेप्टिडोग्लाइकन है वहाँ पे थियोइक एसिड और अदर रिसेप्टर प्रेजेंट होता है, एग्जाम्पल एस लेयर प्रोटीन भी होता है, जो नेगेटिवली चार्ज होता है और ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया के जो सेल वॉल है उसको बाइंड करके रहता है। उसके बाद अदर सरफेस प्रोटीन आर कोवेलेंटली अटैच टू द पेप्टिडोग्लाइकन, ओके, सच एज एम प्रोटीन ऑफ पैथोजेनिक स्टेप्रोकोकाई। वहाँ पे पड़ेगा एस प्रोटीन, एम प्रोटीन एग्जाम में मतलब आएगा, तो वहाँ पे याद रखना जो एम प्रोटीन है वो भी ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया के सरफेस के ऊपर प्रेजेंट है बट वो पैथोजेनिसिटी शो करता है। हैव रोल इन वायरुलेंस, हेल्प इन एडहेशन टू द होस्ट टिश्यू एंड इंटरफेयरिंग द होस्ट डिफेंस। तो जो एम प्रोटीन है तुम याद रखना वो मॉडल प्रोटीन है, मॉडल पता है सबको जो मॉडल करता है, ठीक है, वो सेल को ऐसे ही मॉडल करता है। जो एस प्रोटीन है वो सपोर्ट प्रोटीन है, मतलब तुमको याद रखने के लिए बोल रहा हूँ। ठीक है, सपोर्ट प्रोटीन एस प्रोटीन, एस लेयर प्रोटीन, एम प्रोटीन फॉर मॉडल प्रोटीन, दैट मीन्स वो वायरुलेंस शो करता है। देन एन एंजाइम कॉल्ड सॉर्टेज कैटलाइज द अटैचमेंट ऑफ द सरफेस प्रोटीन टू द ग्राम पॉजिटिव पेप्टिडोग्लाइकन। देखो जो गैट बी के लिए प्रिपेयर हो रहे हो ऐसे टाइप का एंजाइम बहुत वहाँ पे आता है, आई मीन जो एंजाइम कॉल्ड सॉर्टेज कैटलाइज द अटैचमेंट ऑफ द सरफेस प्रोटीन टू द ग्राम पॉजिटिव पेप्टिडोग्लाइकन। ठीक है, तो जो शॉर्टेज है वो क्या करता है, वो सरफेस प्रोटीन को हेल्प करता है ग्राम पॉजिटिव
जो सरफेस प्रोटीन है उसको ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया का पेप्टिडोग्लाइकन में बाइंड करने के लिए हेल्प करता है। ठीक है, क्लियर? या किसी को कुछ डाउट है यहाँ पे? सब लोग सो गए क्या? नो सर, हाँ सर, क्लियर। तो नेक्स्ट चलते हैं ग्राम नेगेटिव सेलुलर। देखो, ग्राम नेगेटिव सेलुलर कंपैरेटिवली ग्राम पॉजिटिव सेलुलर से काफ़ी कॉम्प्लेक्स है। कैसे कॉम्प्लेक्स है? इसका आउटर मेम्ब्रेन है जहाँ पे तुम बहुत सारे प्रोटीन को देखोगे, पोरिन पोरिन्स भी प्रेजेंट होते हैं। ठीक है, जो बैक्टीरियल प्रोलिन पोरिन्स बोला जाता है, लिपो प्रोटीन्स प्रेजेंट होते हैं। देन पेरिप्लाज्मिक स्पेस जो होता है वहाँ पे बहुत सारे एंजाइम्स प्रेजेंट होते हैं जो बहुत सारे काम करते हैं, पैथोजेनिस मतलब बैक्टीरिया का कंपटीशन ग्रोथ में हेल्प करते हैं। ठीक है, और प्रोटीन ये मॉडिफिकेशन प्रोटीन मॉडिफिकेशन में हेल्प करते हैं वगैरह वगैरह चीज़। देन प्लाज्मा मेम्ब्रेन भी होता है, मतलब यहाँ पे 3 लेयर का प्रोटेक्शन है, बट ग्राम पॉजिटिव में 2 लेयर का प्रोटेक्शन है। ठीक है, सिर्फ पेप्टिडोग्लाइकन से सब कुछ नहीं होता है, बट एंजाइम लेयर जो है ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया का वो काफ़ी हेल्प करते हैं कंपेरेटिवली ग्रो करने के लिए पेटी प्लेट में ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया को। बट ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया के पास मतलब उतना इतना ज़्यादा मैकेनिज्म नहीं है कि वो अच्छे से ग्रो कर पाए। ठीक है, तो यहाँ पे इंटीग्रल प्रोटीन और पेरिफेरल प्रोटीन भी होता है। डिफरेंस यही है कि इंटीग्रल प्रोटीन प्लाज्मा मेम्ब्रेन में मिलता है और पेरिफेरल प्रोटीन आउटर मेम्ब्रेन में मिलता है। ठीक है, ये बात याद रखना। हाँ ठीक है, सर, देन नेक्स्ट चलते हैं। तो ग्राम नेगेटिव सेल वॉल का कुछ डिस्टिंग्विश कैरेक्टरिस्टिक, तो आधेशन साइट जैसे कि हम पहले डिस्कस किए थे, द सेकेंड लिंकेज ऑफ मैकेनिज्म इन्वॉल्व इन द मेनी आधेशन साइट्स जॉइनिंग आउटर मेम्ब्रेन एंड प्लाज्मा मेम्ब्रेन। मैंने बोला था टाइप ऑफ ग्राम नेगेटिव सेल वॉल का जो जो ट्रांसपोर्ट सिस्टम है वो 5 टाइप का है। 6 टाइप का डिस्कवर हुआ है बट 6 टाइप के ऊपर उतना ज़्यादा काम नहीं हुआ है, तो तुम लिटरली ये नहीं बोल सकते हो कि 6 टाइप प्रेजेंट है, बट स्टिल सम एविडेंस है वहाँ पे। यहाँ पे हो सकता है वो टाइप 3 का मॉडिफिकेशन है, टाइप 3 या 4 मुझे अच्छे से याद नहीं आ रहा है, बट 6 टाइप काफ़ी सिमिलर टू है टाइप 3 या 4। तो वही है, आई मीन द सेकेंड लिंकिंग मैकेनिज्म इन्वॉल्व मेनी अधेसन साइट्स जॉइनिंग टू द आउटर मेम्ब्रेन एंड प्लाज्मा मेम्ब्रेन। जो आउटर मेम्ब्रेन एंड प्लाज्मा मेम्ब्रेन है उसको जॉइन करने में ग्राम नेगेटिव सेलुलर में क्या प्रेजेंट होता है? सेकेंड लिंकिंग मैकेनिज्म इन्वॉल्व होता है, ये वाला फर्स्ट वाला, द सेकेंड लिंकिंग मैकेनिज्म इन्वॉल्व होता है अधेसन करने में, किसको? आउटर मेम्ब्रेन और प्लाज्मा मेम्ब्रेन को। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट है द टू मेम्ब्रेन अपीयर टू बी इन डायरेक्ट कॉन्टैक्ट एट दिस साइड्स, मतलब कहाँ पे? जहाँ पे सेकेंड लिंकिंग मैकेनिज्म होता है। ठीक है, जहाँ पे टाइप 1, टाइप 2, टाइप 3, टाइप 4, टाइप 5 ऑफ ट्रांसपोर्ट मैकेनिज्म प्रेजेंट होता है। ठीक है, वहाँ पे ये देखा जाता है कि जो टू मेम्ब्रेन है वो अपीयर टू बी डायरेक्ट कॉन्टैक्ट एट दिस साइड्स इन ई कोलाई 20 to 100 नैनोमीटर एरिया आर कॉन्टैक्ट बिटवीन द टू मेम्ब्रेन कैन बी सीन। ठीक है, मतलब 20 to 10 नैनोमीटर एरिया कॉन्टैक्ट होके रहा है किसमें? ई कोलाई में। देन क्या है, आधेशन साइट्स में भी रीजियंस ऑफ डायरेक्ट कॉन्टैक्ट और पॉसिबिली ट्रू मेम्ब्रेन फ्यूजन। ठीक है, डायरेक्ट कॉन्टैक्ट मतलब क्या? वहाँ पे जो प्रोटीन्स वगैरह प्रेजेंट है, पोरिन्स प्रेजेंट है, आइदर वो डायरेक्टली कॉन्टैक्ट कर रहे हैं, नहीं तो जो मेम्ब्रेन है वो फ्यूज होके प्रोटीन को मतलब पोरिन को वहाँ पे इंटीग्रेट करने में हेल्प कर रहा है। ठीक है, तुमको ये पॉइंट याद रखने का ज़रूरत नहीं है, बस पहला और सेकंड पॉइंट याद रखो, टू मेम्ब्रेन अपीयर टू बी डायरेक्ट इन कॉन्टैक्ट एट दिस साइड्स। क्योंकि कभी कभी बेसिक सा क्वेश्चन पूछ देते हैं, मतलब तुमको वहाँ पे 4 पॉइंट दे देते हैं, तुमको सोच के लिखना पड़ेगा। ठीक है, देन लास्ट पॉइंट क्या है, इट हैज बीन प्रपोज दैट सब्सटेंस कैन बी मूव डायरेक्टली इनटू द सेल थ्रू दीज एडहेशन साइट्स रादर देन ट्रैवलिंग थ्रू द पेरिप्लाज्म। ठीक है, बट यहाँ पे ऐसे आज जनरल लिखा हुआ है, मतलब जो 6 टाइप का ट्रांसपोर्ट प्रोटीन है
या ट्रांसपोर्ट सिस्टम है उसमें से 3 या 4 ऐसा है कि वो पेरिप्लाजम को टच नहीं करके चले जाते हैं। बट वहाँ पे ऐसे भी है, ऐसे दो साइड भी है, मतलब दो सिस्टम है जो पेरिप्लाजम को सेंड करता है, पेरिप्लाजम में मॉडिफिकेशन होने के बाद फिर पेरिप्लाजम से प्लाज्मा मेम्ब्रेन के थ्रू बाहर जाता है, सॉरी सेल वॉल के थ्रू बाहर जाता है। ठीक है, अब तक क्लियर या किसी को कुछ डाउट है, कोई बोर हो रहा है, एनीथिंग? नो सर, लास्ट वाला पॉइंट और डिस्कस। देखो लास्ट वाला पॉइंट ये है कि इट हैज बिन प्रपोज दैट, मतलब अभी प्रपोज ये हुआ है, मतलब किसी ने सजेस्ट किया है कि जो सब्सटेंस है वो डायरेक्टली मूव कर सकता है सेल सेल के अंदर से बाहर को, मतलब आधेशन साइट को, रादर देन ट्रैवलिंग थ्रू द पेरिप्लाजम। राइट, ये लोग ये बात बोल रहे हैं। बट अभी जो 4 टाइप का जो डिस्कवर हुआ, मतलब जो 5 टाइप के बारे में डिस्कवर हो चुका है, उसमें से 3 ऐसा है जो ऐसे हैं जैसे ये लोग बोल रहे हैं। ठीक है, डायरेक्टली वो पेरिप्लाजम को पास नहीं करके डायरेक्टली चला जाएगा, बट वहाँ पे ऐसे भी एविडेंस है जो दिखाते हैं कि मतलब ऐसे भी 2 टाइप का मैकेनिज्म है जो अभी शो करता है कि वो पेरिप्लाजम को जाके वहाँ पे प्रोटीन मॉडिफिकेशन, जैसे कि प्रोटीन एसिटिलेशन वगैरह होता है, ऐसे होके फिर वो वहाँ से कहाँ जाएगा, सेल वॉल के थ्रू बाहर जाएगा, मतलब बैक्टीरिया से बाहर जाएगा। क्लियर? देखो हो सकता है, ऐसे मान के चलो, हो सकता है कि जो ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया है, सपोज मान के चलो नेगेटिव बैक्टीरिया है, नेगेटिव बैक्टीरिया के पास उसको कुछ ऐसे टॉक्सिक सब्सटेंस प्रोड्यूस करना है वो जो ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया किल करेगा। ठीक है, बट दिक्कत क्या होता है, वो अपने सेल के अंदर वही टॉक्सिक मटेरियल बना देगा तो वो खुद मर जाएगा ना, तो वो क्या करता है, वहाँ पे प्रोटीन मॉडिफिकेशन काम में आता है, वो कुछ प्रोटीन को बना के उसका एन टर्मिनल सी टर्मिनल को चेंज करता है, उसका मॉडिफिकेशन चेंज करता है, उसको भेजता है कहाँ पे, पेरीप्लाज्मिक स्पेस में। फिर पेरीप्लाज्मिक स्पेस में वो जाने के बाद वहाँ पे एन टर्मिनल कट आउट हो जाता है, सी टर्मिनल रहता है। ठीक है, वहाँ पे फिर प्रोटीन मॉडिफिकेशन होके हमको जो चाहिए, जो बैक्टीरिया को चाहिए वो उसको मिल जाता है, जो टॉक्सिक जो है वो प्रोड्यूस हो जाता है सेल के बाहर, बैक्टीरिया सेल के बाहर। ठीक है, क्लियर हो गया? सर, सर सेकेंडरी लिंकिंग मैकेनिज्म क्या है? सेकेंडरी लिंकिंग मैकेनिज्म, देखो हमारा बैक्टीरिया के जैसे हमारे पास चैनल प्रोटीन पोरिन्स प्रेजेंट है। ठीक है, बैक्टीरिया के पास पोरिन्स तो है, बट उस हमारा क्या, बस प्लाज्मा मेम्ब्रेन ही है। राइट, सेल वॉल है क्या हमारा, पेप्टिडोग्लाइकन लेयर है? नहीं है। तो नो सर, बट प्लाज्मा, वो जो बैक्टीरिया है, बैक्टीरिया के पास तो सेल वॉल भी है, पेरिप्लाज्मिक स्पेस भी है, और पेप्टिडोग्लाइकन लेयर है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, मतलब 4 लेयर है, जी जो भी जाएगा वो 4 लेयर को कवर करके, मतलब क्रॉस करके जाना पड़ेगा। तो वो जो 4 लेयर है उसको क्रॉस करना एक मॉलिक्यूल, सपोज मान के चलो ग्लूकोज ट्रांसपोर्ट हो रहा है सेल के बाहर से सेल के अंदर बैक्टीरिया के, तो उसको वो 4 स्टेप कवर करके आना पड़ेगा। तो हो सकता है पेरिप्लाज्मिक स्पेस में बहुत सारे एंजाइम होते हैं, वो ग्लूकोज को डिग्रेड कर दे वहाँ पे, बट बैक्टीरिया को तो ग्लूकोज चाहिए ना, डिग्रेड होने से क्या होगा, समझ रहे हो? तो वहाँ पे ये सेकेंड लिंकिंग मैकेनिज्म जो है, सेकेंड लिंकिंग मैकेनिज्म मतलब वो पेरिप्लाज्मिक स्पेस, सेल वॉल, पेप्टिडोग्लाइकन और प्लाज्मा मेम्ब्रेन को एक ही साथ एक ही चैनल बना देता है, जिसके वजह से वहाँ पे आराम से वो जितने भी मॉलिक्यूल वगैरह है, ग्लूकोज वगैरह, वो पास कर सकते हैं, उनको पेरिप्लाज्मिक स्पेस में नहीं जाना पड़ेगा, पेरिप्लाज्मिक स्पेस से इंटरेक्शन नहीं होगा। ठीक है, तो सेकेंड लिंकिंग मैकेनिज्म वही है, हम आगे चलकर डिस्कस करेंगे 5 टाइप का मैकेनिज्म। ठीक ओके सर, है, तो और 2 ही स्लाइड है, ख़त्म कर देंगे फिर चलेंगे। ठीक है, तो देन ग्राम नेगेटिव सेल वॉल, ग्राम नेगेटिव सेल में क्या है, द ग्राम नेगेटिव सेल वॉल्स आर मच मोर कॉम्प्लेक्स देन ग्राम पॉजिटिव सेल वॉल, क्योंकि उसके पास 4 लेयर है। ठीक है, द थिन पेप्टिडोग्लाइकन लेयर टू द प्लाज्मा मेम्ब्रेन मे कॉन्स्टिट्यूट नॉट मोर देन 5 to 10% ऑफ द वॉल वेट, समझ रहे हो?
क्या 52 ग्लाइकन लेयर जो है ठीक है वो प्लाज्मा मेम्ब्रेन के कंपैरिजन में, प्लाज्मा मेम्ब्रेन के कंपैरिजन में 5 to 10% टोटल वेट होगा उसका। मतलब जो 52 ग्लाइकन लेयर है वो बहुत ही थिन है कंपैरेटिवली टू द प्लाज्मा मेम्ब्रेन। दिख रहा है ना यहाँ पे तुमको? ठीक है, देन इन ई कोलाई इट इज अबाउट 2 नैनोमीटर थिक एंड कंटेन्स ओनली 1 or 2 लेयर ऑफ सीट ऑफ 52 ग्लाइकन। मतलब ई कोलाई में बस 1 to 2 लेयर सीट, मतलब एक लेयर नहीं तो 2 लेयर 52 ग्लाइकन ही मिलता है। देन आउटर मेम्ब्रेन के बारे में बात करेंगे तो क्या है, इट लाइज आउटसाइड द थिन 52 ग्लाइकन लेयर एंड द मोस्ट अब्यूटेंट मेम्ब्रेन प्रोटीन इज बरुन्स लिपोप्रोटीन। इसको याद रखना, ये एग्जाम में आता है भाई तुमको, तुम वरुण धवन याद आ जाएगा फिर। ठीक है, या यही याद रखो कि जो आउटर मेम्ब्रेन है वो वरुण धवन का लिपोप्रोटीन है। ठीक है, तो ए स्मॉल लिपोप्रोटीन कोवेलेंटली जॉइंट टू द अंडरलाइनिंग 52 ग्लाइकन एंड एम्बेडेड इन द आउटर मेम्ब्रेन बाय इट्स हाइड्रोफोबिक एंड। ये तो तुमको पता है क्योंकि जो सेल वॉल है, सेल वॉल के जो आउटर रीजन है वो तो हाइड्रोफोबिक है या हाइड्रोफिलिक है? हाइड्रोफिलिक है। तो कौन बताएगा ऐसे हाइड्रोफोबिक यहाँ पे कैसे मैकेनिज्म होता है? सेंटेंस पढ़ के कौन एक्सप्लेन करेगा? देखो कोई है जो बता पाएगा? नहीं। ओके, ए स्मॉल लिपोप्रोटीन कोवेलेंटली जॉइंट टू द अंडरलाइनिंग 52 ग्लाइकन। ठीक है, मतलब एक स्मॉल लिपोप्रोटीन होता है जो कोवेलेंटली जॉइन होता है किसके साथ? 52 ग्लाइकन लेयर के साथ एंड एम्बेडेड। देखो जॉइन होना एम्बेडेड होना डिफरेंट है। कैसे है? जॉइन होना मतलब सेल के सरफेस के ऊपर वहाँ पे बस एक कोवेलेंट बॉन्ड फॉर्म करके वहाँ पे जॉइन होके रहना। एम्बेडेड मतलब प्रोटीन, देखो हाँ यहाँ पे जो प्रोटीन सेल वॉल के अंदर है, आउटर मेम्ब्रेन के अंदर है, इसको एम्बेडेड होना बोलते हैं। क्योंकि क्यों? क्योंकि वो मेम्ब्रेन के अंदर है, राइट? बट यहाँ पे जो बरुन्स लिपोप्रोटीन है ठीक है वो कैसे है, वो यहाँ से पेरिप्लाज्मिक स्पेस से इसको पेरिप्लाज्मिक स्पेस से आउटर मेम्ब्रेन को फिक्स करके रखा हुआ है। ठीक है, इसको हम एम्बेडेड होना नहीं बोलेंगे, मतलब कुछ पोर्शन हो सकता है जो एम्बेडेड है ठीक है, बट बरुन्स लिपोप्रोटीन जो है वो पूरा मतलब आई मीन कि पूरा वो एम्बेडेड नहीं है इसके अंदर। यहाँ पे ज्वाइन हुआ है कहाँ पे? पेरिप्लाज्मिक स्पेस में। सबको दिख रहा है ना? देखो यहाँ पे ज्वाइन हाँ हुआ है, सर यहाँ पे ज्वाइन हुआ है और यहाँ पे एम्बेडेड होके रुका है, राइट? एम्बेडेड मतलब मेम्ब्रेन के अंदर है और ज्वाइन होना मतलब यहाँ पे ज्वाइन होके टच करके यहाँ पे कोवेलेंट बॉन्ड, यहाँ पे एम्बेडेड। जब लिपिड के अंदर एम्बेडेड होगा तो डेफिनेटली क्या होगा? हाइड्रोफोबिक इंटरेक्शन होगा, राइट? हाँ सर समझ में आया? हाँ सर हाँ सर देखो यहाँ पे होगा, इसके ऊपर होगा तो फिर हाइड्रोफिलिक इंटरेक्शन होगा, बट जब एम्बेडेड होके अंदर रहता है तो वहाँ पे हाइड्रोफोबिक, ऑब्वियसली हाइड्रोफोबिक इंटरेक्शन होगा, राइट? हाँ सर नेक्स्ट चलते हैं। हाँ तो लास्ट पॉइंट क्या है, द आउटर मेम्ब्रेन एंड 52 ग्लाइकन आर सो फार्मली लिंक्ड बाय दिस लिपोप्रोटीन दैट दे कैन बी आइसोलेटेड एज वन यूनिट। मतलब देखो कोवेलेंट इंटरेक्शन सबसे क्या इंटरेक्शन होता है? स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्ग, स्ट्रॉन्ग होते हैं। एग्जैक्टली। तो बोरोन्स लिपोप्रोटीन किसके साथ आता है जब हम इसको आइसोलेट करते हैं? वो 52 ग्लाइकन के साथ आता है, क्योंकि मैंने दिखा है ना पहले, वो 52 ग्लाइकन के साथ कोवेलेंटली बॉन्ड है। बट हाइड्रोफोबिसिटी मतलब हाइड्रोफोबिक एंड किसके पास है? 52 ग्लाइकन के पास, सॉरी सेल वॉल के अंदर। देखो
देखो यहाँ पे, ये हाइड्रोफोबिक एंड है, ये कोवेलेंट एंड है, राइट। तो हाइड्रोफोबिसिटी यहाँ पे शो कर रहा है, कोवेलेंट। जब तुम कोई एक्सपेरिमेंट करोगे, ये वाला पोर्शन डिसोसिएट हो जाएगा जो लिपिड के अंदर एम्बेडेड हो गया है, बट ये वाला पोर्शन डिसोसिएट नहीं होगा क्योंकि ये कोवेलेंटली इंटरेक्टेड है, राइट। तुम सेंट्रीफ्यूज करोगे तब भी तुमको जो लिपोप्रोटीन मिलेगा, जो पॉलीसेकेराइड मिलेगा, उसके साथ ये बरुंस लिपोप्रोटीन तुमको मिलेगा, ठीक है। यस सर। तो नेक्स्ट चलते हैं ग्राम पॉजिटिव सेल वॉल का क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, ठीक है। स्टेपलोकोकस एंड मोस्ट ऑफ द ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया हैव ए लेयर ऑफ प्रोटीन ऑन द सरफेस ऑफ देयर सेल वॉल, पेप्टिडो ग्लाइकन। अरे ये तो हम कवर किए थे यार। हाँ सर, ये तो हो चुका है। अरे मैंने ग्राम पॉजिटिव को, सॉरी, मैंने ग्राम पॉजिटिव को और एक बार यहाँ पे लिख लिया है, ठीक है। ग्राम नेगेटिव के बारे में मैं बता सकता हूँ अभी, क्योंकि मैंने स्लाइड नहीं प्रिपेयर किया हुआ है, इसके बाद स्लाइड नहीं है। किसी को चाहिए, किसी को नोट करना है तो बोलो, मैं बोल देता हूँ अभी, नहीं तो नेक्स्ट क्लास में शुरू करेंगे। आज मैं लैब में बहुत ही बिजी हूँ, आई मीन मैं खाना खा के आया 7 बजे जाके मेस से, फिर अभी यहाँ पे आके लैब में क्लास ले रहा हूँ, उसके बाद 9 बजे से काम करना है, पता नहीं 12-1 बज जाएगा ख़त्म। सर, हाँ यस। आपका लैब कितने बजे क्लोज होता है? वो ऐसा नहीं होता है यहाँ पे, तुमको दिन भर काम करना है तो तुम काम कर सकते हो, यस। प्रणाम। वीडियो ऑन करके जरा लैब दिखाए ना। रुको मैं प्रेजेंटेशन स्टॉप करूँ, उसके बाद दिखाता हूँ। क्या दिखना है लैब में? देखो ये लैब है टोटल हमारा, ठीक है, सबको दिख रहा है ना आज, ठीक है। और मशीन वगैरह सब उस तरफ है, और कोई नहीं है, मैं अकेला हूँ लैब में। अभी भैया लोग आएंगे पीएचडी वाले, और किसी को कुछ क्वेश्चन पूछना है?